सहााफ़ी डेकलिन वॉल्स पाकिस्तान में नौ साल द गार्जियन और द टाइम्स के लिए बतौर आलमी नुमाइंदा बिताए हैं अपनी किताब द नाइन लाइफ ऑफ पाकिस्तान में अपने तजुर्बात का इजहार करते हुए कहते हैं कि कैसे आई एस आई पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी जिसे ब्रिटेन के एक जर्मन अफसर ने बनाया था अपने इब्तदाई दौर में काफ़ी नाकामयाबी का शिकार रहा जिसमें उन्नीस सौ पैंसठ की जंग काफ़ी मरूफ है 1980 के दौर में अफ़गानिस्तान में मुजाहिदीन का सोवियत रूस के खिलाफ जंग में इसकी चांदी हो गई सोवियत के खिलाफ जंग के सबब CIA और सऊदी से काफ़ी माली इमदाद हासिल हुआ और वह पाकिस्तान में एक मरकजी ताकत बनकर उभरा तब से ये खुफिया एजेंसी पाकिस्तान के हर शोबे में अपनी पकड़ रखती है जिसने भी इसके खिलाफ आवाज़ उठाई उसे शिद्दत के साथ रास्ते से हटा दिया गया आई को स्टेट को इन विदिन भी कहा जाने लगा क्योंकि मुल्क के हर फैसले इसकी रजामंदी से होते हैं अपने तजुर्बात को समेटते हुए डेकलिन बॉल्स ने कहा कि आई, आई हर एक चीज़ को नज़रियाती चश्मे से देखती है जिसकी रिपोर्ट्स महज रद्दी के मानंद हैं हाल की दहाई में इस खुफिया एजेंसी की नाकामयाबी ने न ना सिर्फ़ मुल्क को बल्कि खुद अपने लिए खासा नुकसान दे रहा